हेलो गाइस, वेलकम बैक। आज मैं खाने वाला हूँ काला दाल और स्नेल बनाया था और चिकन और कुमड़ा देके बनाया और ये आपका हिदल चटनी था। तो गाइस वीडियो के एंड तक देखते रहिए, मैं शुरू करता हूँ। टेस्टी। हिदल को चटनी ट्राई करते हैं। मजा आ गया गाइस। चटनी तो बहुत जानवर है।
मजा आ गया गाइस। चिकन भी इसमें डाल देते हैं। चिकन तो गाइस सिर्फ 2-3 पीस ही था, ज़्यादा नहीं था। गाइस मजा आ गया खा के। वीडियो के अंत तक देखने के लिए थैंक यू गाइस।